है। वो विश्वास नहीं कर सकती कि सेंपाई ने किसी दूसरी लड़की का चॉकलेट एक्सेप्ट कर लिया। वो उसके टुकड़े टुकड़े कर देती है और डेस्क की तरफ जाने लगती है। पोचिटा भी उसके कपड़े में छिपकर उसे फॉलो करने लगता है। वो फिर से खुद से बातें करते हुए कहती है कि सेंपाई आखिर कहाँ गायब हो गए। सभी उनकी काफी फिक्र कर रहे हैं। फिर अचानक वो रोने लगती है और सोचती है कि कहीं उनके साथ कुछ बुरा तो नहीं हुआ। फिर वो कहती है, इसलिए मैं उनके अकेलेपन का मजाक बनाती थी ताकि वो ज्यादा से ज्यादा दोस्त बनाए और ऐसी मुश्किल की घड़ी में वो दोस्त उनका साथ दे। उसके प्रति इतने भले भाव को देखकर पोचिटा को उसागी पर बहुत प्यार आता है। तभी उसागी अपने कपड़े उठाती है और टेबल के किनारे की नोक पर सेंपाई का नाम पुकारते हुए अजीब हरकतें करने लगती है। ये देखकर पोचिटा चौंक जाता है कि आखिर ये चल क्या रहा है। ऐसा करते हुए उसागी पसीने से लथपथ हो जाती है। तभी पोचिटा की माँ उसागी को पुकारते हुए वहाँ आ जाती है और कहती है कि मौसम खराब हो रहा है, उसे जल्द से जल्द घर निकल जाना चाहिए। पोचिटा को पता चलता है कि उसकी गैर मौजूदगी में उसागी ने ही उसके कमरे और पौधों की देखभाल की है। वो इसके लिए काफी शुक्रगुजार है। फिर उसागी वहाँ से अपने घर जाने